अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? से तबीयत ठीक है? वेलकम हो गया हमारे एक अनदर व्लॉग में दोस्तों। तो ये देखें माशाल्लाह सर्दियों का शिकार यार, बहुत दिन के बाद यार व्लॉग आ रहा है यार। आप लोग यार लाइक भी नहीं करते यार, ना सब्सक्राइब करते, ना शेयर करते हैं यार, तो कमेंट भी नहीं करते यार। तो यार वीडियो को ज़रूर देखा करें यार, कि इतनी मेहनत करते हैं हम, सर्दियों में जाते हैं और फिर यार शिकार करते हैं, बहुत मेहनत लगती है। तो यार वीडियो को एंजॉय करें और ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और अच्छा प्यार प्यार से कमेंट करें। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी प्यारी सी वीडियो। यही टेबरे थे, बहुत टेबरे यार। अब ना ना कड़ी वही चंगनी है वो तो खनो से नहीं कर सकते कोई काम हो सकता खले रे से ना कदा का कड़ी होने अभी वीडियो कौन रहा सी वीडियो में हाथ छोड़ पर ये वजह पोंगो खबर से जो ले जाई बात बात ही कट गई सही टोन सही माशाल्लाह। ये पूरी रात ही छोड़ा है यार। ये वेक मच्छी वेक तले ऊपर टिके जगी थी वही घुंझुल की थी वही के मारे बड़े लड़ू माशाल्लाह तो के क्या तोड़ कई जबरदस्त तोड़ कई दो तोड़ के मारे से। तोड़ के मारे को सोने तोड़ के मारे से ना आए जे तोड़ के मारे ना इतरे तोड़ के मारे नहीं। चेन्नई चेन्नई धाना सोना मारा सी वेक ओ चेन नहीं नहीं ये उतले चेन्नई तेरे को जड़ा ये वड़े दाना चोना ओ जबरदस्त माशाल्लाह। आगे भी वेख त्रे चार तोड़ के वड़े वड़े तोड़ के ओ तोड़ गई निकले को नहीं नु बस इंशाल्लाह फंसे वैसे ही नहीं चास आ गई शिकारी तोड़ के जड़े वेखे थे ना बस ये समझ असनी मेहनत नहीं है वसूल हो गई है। ये वेख ये की हो वेज मच्छी आखिरी दूई मारी सोए ये केड़ी मारी से ये तो समझे हुआ सावला सावल की होना मच्छी है ए मच्छी है कोई दुई सांजी है जो जो लाणो साणो हां काली उदुई है वही दूई है मैंने पकड़ लिया ये भी असनी सिनु चानी हो ये तोड़ के माशाल्लाह ओ ये क्या तोड़ के चेन नहीं आई चेन अभी नहीं है तोड़ कभी नहीं ये मच्छी मैं खड़ सऊं यार क्या करना है यार ये तू जा मैं खड़ सऊं नहीं वो दो ना खड़े एक तो मां टेस्ट करने दे देना वो मां टेस्ट करने देने ही हो ना के जा यार ई रहूगा था यार में वाह यार मको कना घट यो से ज्यादा वड़ू की मारा के पे दगा डूडो गरा टेस्ट कोल लगने यार कोई मुका ताला बदार आगा मत पल दाश दास सही दिस तो पल के देर पानी निकला टेस्ट कोल लगा राजी वो नूर मख राजी इंशाल्लाह यार। ये रे इतने सरिज बम मारे था ना एंड जितनी मारे था ना मो लार पट्टी इतनी बम शुरू में लाला शुरू मार के से समझ आज मारे भाई की भी टेबरे दो वे लग दो जगह ने उते लगे पे ये वे वो टेबरे नहीं वो चेन नहीं को कीवा ये चोंले वे ने डड वड दाने याला ये उन्हें नुकुल नहीं ये रात यार तेरे को नस नहीं है किते ये रात ही नस गई माशाल्लाह यार आज पट्टी पर ये रत्ता चेन वे रत्ता चेन जबरदस्त तू आई वो तोड़ करनी और जी कोई भी है ये छिकी आना बाद देख सही ना इनके वे गांव तले वे गेस पट्टी लो मोड़ झोल इनके तले वे दूई मच्छी अड़ी निकली इनके वे गांव जबरदस्त यार आज तो अजीब अजीब नपेस ये माशाल्लाह ये विचकार रहे सारे वो नपेस तोड़ के ये बड़ा टेबल ना पास आ। तो दोस्तों ये थे हमारा आज का शिकार माशाल्लाह, इतने खूबसूरत दाने से मारे, बहुत अच्छी मछली इसमें रहू थे और चेना थे और तोरका थे, सब कुछ मछली इसमें थी माशाल्लाह। तो यार हमारी वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब करते। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।